नमस्कार दोस्तों, अगर आपके बच्चे की इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, जिसकी वजह से आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ रहा है, बीमार पड़ते उसको खांसी, जुखाम, बुखार ये सब बार बार हो रही है, जिसकी वजह से आपके बच्चे की ग्रोथ आगे चल के रुक सकती है। तो इसके लिए होम्योपैथी के अंदर बहुत अच्छी दवाई आती है जो आपके बच्चे को बीमार होने से रोकती है। उसका मेडिसिन का नाम है आर्सेनिक। आर्सेनिक 30 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार आपको लेनी है, और साथ ही में इसकी इम्यूनिटी की होम्योपैथी के अंदर ड्रॉप आती है। इसको आप 15 से 20 दिन तक कंटिन्यू कीजिए। अधिक जानकारी के लिए आप मेरे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हो, या फिर आप हमारे क्लिनिक आकर विजिट कर सकते हो। थैंक यू।